नमस्कार दोस्तों। खांसी खांसी ऐसी समस्या है जो जर्म्स और इन्फेक्शन की वजह से होते हैं, जो लंबे समय तक किसी किसी का ठीक नहीं हो पाते। तो दोस्तों, उसके लिए हमारे पास बहुत ही बेहतरीन आयुर्वेदिक औषधि है कफ केयर, हावमा कंपनी का, जो सेफ शॉप के द्वारा लाया गया है। यह दवा आप 2 से 3 बार लेने से कैसे भी लंबे समय तक की खांसी है, 10 दिन 15 दिन हो गया है, वो ठीक नहीं हो पा रहे हैं, तो इससे आपकी जो समस्या है बिल्कुल जल्दी ही ठीक हो जाता है। थैंक यू।